नमस्कार दोस्तों, आज हम लाए मॉन्टिना एफएक्स टैबलेट जिसमें फेक्सोफेनाडिन हाइड्रोक्लोराइड एंड मॉन्टेलुकास टैबलेट है। तो इसमें एस्ट्रो कंपनी का है, 65 रुपीज़ का 10 टैबलेट। ये जिसका गले में खराश लाल लाल दाग रहता है और खांसी जुखाम एलर्जी साइनस और इन्फेक्शन, गले में इन्फेक्शन, सांस लेने में तकलीफ, वो लोग ये मेडिसिन ले सकते हैं। रात को लेना है एक टैबलेट, एक दिन में एक टैबलेट रात को लेना है। डॉक्टर की परामर्श के बाद ये लेना है। खुद मेडिकल शॉप से मत लेना, क्योंकि ये मेडिसिन प्रेस्क्राइब मेडिसिन है। तो ज़रूर डॉक्टर को दिखाने के बाद ये मेडिसिन ज़रूर लेना। थैंक यू।